चलो, हमने कहा था क्या कोई मेहनत नहीं खाता। सब बेचारे मुर्गा को रख रख के और जबरदस्ती खा देते था। मुर्गा को कैसा लगता होगा। और कोई कोई बकरा खाता है, उसको भी काट के खा लेते हो तुम। वो बकरा को कैसा लगता होगा। वो आज वो कह रहा हो गया कि आज मेरा मटर होने वाला है। और जैसे मच्छी को पकड़ पकड़ के बाजार में बेच ले जाना चाहिए और खाते हैं, से काटे हेर हेर की खाते हैं। कैसा लगता होगा। तो मुर्गा के बारे में बता दिया। तो मुर्गा तो जल्दी से कट जाता है, उसकी मूर मूर सब खाता। पाव रहते पाव भूल के खाता है। पाव कोई पंजा खाता ही नहीं है। खाता है मुर्गा में खाता। लोग बेचारे मुर्गा को कैसे खाते। बेचारे बेचारे